अच्छा हुण हाल सुना कि मैं तो हिचकियां शुरू थन हिचकियां कल सवेर को शुरू थन। अच्छा सवेर नाल उठे नाश्ते की उन बाद हिचकियां ठीक है ही वेले तक नहीं आया रुकना नींबू पी ते उबली चाय पी ते पानी पी ते पूरा हाल आई। अच्छा ये हुण तुहाडे कोल आए हैं ते तुसां कोई लीला वसीला हुण खड़ गए ना। हुण तक है नहीं। अच्छा जल्ले मैं आया हूँ तो पता है हन पिया हुण तक है नहीं। अच्छा नाजरीन ये बंदा मोहम्मद शहजाद मेरे को मौजूद बैठे एक कल तो हिचकियां शुरू थे और हिचकियां यहाँ नहीं रुकिया ये शिकंजा भी हिचकियां जी साहब जान जब पेट गैस भरी जाए मेरे को तो होश क्या ना आई। अच्छा इनको हिचकियां नहीं रुकिया मेरे को पहुँचे और एक गाल सही वास्ते करने पे हैं कि हर इंसान दा हर मुसलमान दा चाहे कोई गैर मुस्लिम भी होवे इंसानी हमदर्दी वास्ते असा वीडियो बनाइए कि जेड़े बंदे को हिचकियां होवे ना वो बंदे को तुम पूछो कि तो को हिचकियां हैं और हिचकियां तेरे सामने मौजूद हैं बंदा को हिचकियां रुकदा भी नहीं पिया जिवें पहले को हिचकियां हैं हुण तो सूरत हाल है कि अलहमदुलिल्लाह हिचकियां रुक गए जेड़े को पहले हिचकियां जितना परेशान की वजह वो बहु ही मतलब परेशान आ पिया। हिचकियां रोकण का आसान तरीका है अगर कहीं बंदे को हिचकियां शुरू थी वजन तो उनको आखो कि इवें नक बंद कर गए मुँह भी बंद कर गए। अच्छा साह नहीं गिनना साह जन गिनती और उनके बाद तुसा गिनसो 1 2 3 4 5 6 7 8 में गिनते रह गए सो अगर वो साह रोक सकते 50 सेकंड तक 60 सेकंड तक या मतलब है कि 1.5 मिनट तक। अच्छा मतलब इन्हें टाइम देखने के इतनी देर तक इन्हें हिचकियां मतलब है कि रुक वे सन 1 मरतबा करे सो उनके बाद दोबारा इन्हें साह जन गिन सी पहले देखो कि 50 सेकंड तक साह रुक दे उनके बाद दोबारा ही को 55 सेकंड तक आखो कि मैं गिनती करे सो ना गिनती ये अंदाज़ा लग सी इन्हें बंदा तस्बीह भी पढ़ सकते अल्लाह का नाम भी गिन सकते और कोई चीज़ भी मतलब तस्बीह है तस्बीह तो एक मनका सुटो एक को यह पता करना मैं कितने मरतबा गिन गया उनके च गिनती का शुमार वास्ते किया वजे भी 40 तक या 50 तक बंदा गिनने वाला पहुँचे और उनका साह दोबारा भरीज के वो साह गिनना चाहते हैं वो आखो दोबारा वल साह जिन गिने वल गिनती शुरू कर दो 3 मरतबा उनका साह अगर लंबा कितना तक रहेंगे अगर 60 सेकंड तक साह रोक गिनते 1.5 मिनट तक 2 मिनट तक रोक गिनते उनको साह रुकवाओ इंशाअल्लाह अल्लाह दो कम नाल हिचकियां रुक सन। और ये पैगाम असा इन वास्ते वीडियो करने पे हैं कि दूसरे लोगों को फ़ायदा थी वे कई बंदे को हिचकियां थी वन अचानक तो बजाय कोई फार्मूला कोई दवाई कोई मेडिसिन गिनण दे इहो ही नुस्खा इस्तेमाल कर गिनसो इन कोई अर्ज क्या नहीं बंदा साह जन गिने 2-3 मरतबा साह जन गिने तो हिचकियां रुक वे सन। ठीक है ये पैगाम साडा अगर शेयर करे सो दूसरे दोस्तों को भी जरूर सुने।